वेलकम टू सुमित हल्दा टेक सपोर्ट चैनल। मैं हूं सुमित और यहाँ पर मैं लाया हूँ PS4 मैंने क्यों लिया, जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था प्रीवियस वीडियो में कि मैं PS4 क्यों खरीदा, वो भी स्लिम वाला वर्जन। और इसका प्राइस क्या लिया गया है आप सब जानते ही होंगे, 24,000 इसका प्राइस लिया गया है, उसे भी 10 रुपये कम। तो मुझे तो बहुत अच्छा डील मिला और आपको अगर मिले तो आप ज़रूर खरीदोगे, वो बात तो पक्की है। तो यहाँ पर कि मैंने PS4 Pro क्यों नहीं लिया और आज की डेट पर 2019 में PS4 क्यों लिया और कौन कौन से लोगों को PS4 Pro लेना चाहिए अभी और PS4 Slim लेना चाहिए, और या फिर PS4 पुराना वाला लेने से क्या नुकसान या फिर लाभ हो सकता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते देखते हैं एक छोटा अनबॉक्सिंग के साथ, जो कि है मेरा पहला नया गेम जो थोड़ा ओल्ड है पर नया है। अनबॉक्सिंग करूंगा आप लोगों के सामने, तो चलिए देखते हैं सारे डिटेल्स इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले ही अनबॉक्स की पार्ट शुरू करता हूँ। यहाँ पर मुझे मिला अमेज़न से, अभी रिसीव किया मैंने। थोड़ा पुराना गेम है, 2016 का गेम है, 3 साल हो चुका है अभी इसका। 3 साल नहीं 2 साल, यानी 2016, 17, 18 पूरा हो चुका है, यानी 3 साल पूरा हो चुका है। 2019 में खरीदा एक पुराना गेम क्यों। इसका ग्राफिक्स बहुत ही बढ़िया है। ये हॉराइजन का है, ये हॉराइजन ज़ीरो डॉन ऐसा ही कुछ लिखा था, मैं देख के बताता हूँ। यहाँ पर हॉराइजन ज़ीरो डॉन इसका टाइटल है और ये अमेज़न से मिला। इसका छोटा सा अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। और ये भी मुझे काफ़ी कम प्राइस में मिला अमेज़न से। कभी कभी कम प्राइस में मिल जाता है अमेज़न से खरीदने के टाइम, खरीदने के वक्त। और मैं विश्वास रखता हूँ कि अगले वाले डील भी मुझे वैसा ही मिलेगा। तो यहाँ पर जो प्राइस लिया गया है आप लोग देख सकते हो, इसका प्राइस क्या लिया गया है मुझसे। इसका प्राइस एक बार देख लो क्या लिया गया है, 786। इसका 785 रुपये इसका प्राइस लिया गया है मुझसे। तो ये रहा ज़ीरो हॉराइजन, मेरा पहला गेम। और मैंने PS4 क्यों खरीदा वो भी मैं बताऊंगा। ये रहा सील किया हुआ पैक। इसका प्राइस यहाँ पर मेंशन्ड है 2499। और यहाँ पर जो डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है, इसे अनपैक करने के बाद ही देख पाऊंगा, तो इसे फिर से काटना पड़ेगा। प्लास्टिक को पूरी तरह से हटा दिया और ये रहा गेम। और ये इसका फ्रंट साइड है। यहाँ पर दिख रहा है कि 720p और 180i यानी 30 fps पर आसानी से चलने वाला है और 60 fps पर भी। और ये HD वीडियो आउटपुट इसका होगा। उतना भी डिटेल्स आपको क्लियरिटी नहीं मिलेगा, पर इसका ग्राफिक्स जो है बहुत ही बढ़िया है और 180p में आसानी से चलने वाला है। और HD वीडियो यानी 720p का वीडियो देगा और 180i। फिलहाल के लिए 30 fps मैक्सिमम 60 fps पर खेल सकते हो। और रिमोट प्ले का जो सपोर्ट है वो आसानी से होगा और उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। DualShock 4 कंट्रोलर वाइब्रेशन के साथ अवेलेबल होगा। और 43.2 GB का मिनिमम रिक्वायरमेंट्स होगा इसका। और अलग से कुछ डाउनलोड होता है कि नहीं मुझे पता नहीं, शायद नहीं होने वाला, ये छोटा मोटा अपडेट के बगैर। यहाँ पर 1 प्लेयर गेम है, फर्स्ट प्लेयर गेम है ये ज़ीरो हॉराइजन। तो मैंने इसका ट्रेलर वगैरह या फिर जो रिव्यूज़ है वो मैंने देखा यूट्यूब में या फिर और भी बहुत सारे वेबसाइट्स है वहाँ पर देखा। तो इसका प्राइस सबसे कम था और मैंने ले लिया। तो एक्सीडेंटली जब ओपन किया तो इस तरह मिला मुझे। तो DVD को देखना पड़ेगा कुछ स्क्रैचेस वगैरह आया कि नहीं। DVD एकदम साफ है, छोटा स्क्रैच है यहाँ पर। तो इसका रिव्यू वगैरह देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेरा गेमिंग जो चैनल है उसका लिंक दे दूंगा, संबित गेमिंग वर्ल्ड। आप जाके सर्च कर सकते हो यूट्यूब में, तो वहाँ पर ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जो लिंक दिया गया उससे ही वो चैनल ओपन हो जाएगा। वहाँ पर थोड़ा बहुत गेमिंग एक्सपीरियंस आप ले सकते हो और यानी देख सकते हो। और यहाँ पर जो 12 ईयर्स नहीं 16 ईयर्स के नीचे ये खेलना मना है, क्यों मुझे पता नहीं, शायद कुछ सोच के ही रखा होगा। और बॉक्स में क्या मिलता है, इसका कंट्रोलर
कैसे काम करता है वो उसका डिटेल्स मिलता है और कुछ नहीं। यहाँ पर जो दिया गया है ये डिटेल्स कंट्रोल्स दिया गया है और फ्रंट साइड में प्लेस्टेशन प्लस का एडवर्टाइजमेंट दिया गया है, ये सब दिया गया है। इसका कोई फ़ायदा नहीं है अभी, मैं प्लेस्टेशन प्लस मेंबरशिप बाद में लूँगा, बहुत ही इसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो बनाऊँगा जब मैं लूँगा या फिर उससे पहले मैं कोशिश करूँगा एक वीडियो अलग से बनाने के लिए। तो जो मैं कह रहा था यहाँ पर मैंने PS4 क्यों लिया, क्योंकि PS4 बहुत ही कम प्राइस में मिला। मैं बहुत दिनों से सोच रहा कि बचपन से ही सोच रहा था एक PS4 लेने के लिए, पर किसी मांगा नहीं कभी और आगे जाके मुझे मौका मिला था पर मैंने नहीं ख़रीदा क्योंकि और भी बहुत सारे चीज़ ख़रीदना था। तो वहाँ पर PS4 का प्राइस था 45,000 और PS4 तभी मोटा वाला मिल रहा था, यानी नया जो PS4 नॉर्मल वर्जन निकला था। तो उसका प्राइस देखकर मैंने नहीं लिया और लेने की कोशिश किया था, एक बार ऑर्डर करके भी कैंसिल कर दिया था। उसके बाद मैंने लेना चाहा तो ले नहीं सका और अभी जाके सोचा कि फाइनली ले ही लेते हैं क्योंकि PS5 आने वाला है। PS4 का विदाउट एक्सपीरियंस मुझे नहीं खेलना PS5 में, तो PS5 ज़रूर मैं ख़रीदूँगा 2020 में या फिर उसके बाद 21 में। तो पहले बात है इसका जो मुझे लगा कि प्राइस 24,000 में मुझे स्लिम दे रहा था और जिसका ओरिजिनल प्राइस है करीब 30,000 के ऊपर, यानी 32 to 33,000 इसका प्राइस रहेगा और मुझे मिल रहा था बहुत ही कम प्राइस में। और PS4 का प्राइस PS4 Pro जो है स्लिम के बाद जो एडवांस ग्राफिक्स और भी रहता है, थोड़ा डिफरेंस है PS4 स्लिम के साथ PS4 Pro का। और इसका जो हीटिंग इशू है या फिर और भी वगैरह वगैरह है वो सब सेम ही है प्रो में, पर प्रो थोड़ा बड़ा है, पोर्टेबल नहीं है। और यहाँ पर मुझे बताना पड़ेगा कि इसका जो डिवाइस कैपेसिटी है वो 1 TB ही है। इसके साथ कोई गेम वगैरह फ्री मिलता है तो इसका प्राइस 40,000 से ऊपर हो जाता है अभी जो प्राइस चल रहा है मार्केट में। और 36,000 प्लस में ये बिक रहा था, यानी 36,500 के अंदर आपको मिल जाएगा PS4 Pro या फिर उससे थोड़ा ज़्यादा, जब मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। तो करीब 40,000 के आसपास आपको प्राइस पे करना होता है PS4 के लिए और एक गेम तो खरीदना ही होगा या फिर प्लस मेंबरशिप लेना होगा अगर कुछ छोटा मोटा गेम अगर खेलना चाहते हो या फिर मल्टीप्लेयर गेम। तो यहाँ पर जो PS4 की बात करूँ तो PS4 का स्लिम वर्जन मैंने लिया क्योंकि PS4 नॉर्मल वर्जन जो है मोटा वाला और भारी वाला वो बहुत ही पोर्टेबल नहीं है, PS4 Pro जैसा ही है। ये PS4 और PS4 Pro नहीं लेने का एक मकसद मुझे लगा कि PS4 Pro और PS4 दोनों ही भारी है, मोटा है, बैकडेटेड है, थोड़ा बैकडेटेड है PS4 नॉर्मल और प्रो तो लेटेस्ट है, पर मुझे स्लिम पसंद आया। इसका छोटा मोटा डिज़ाइन या फिर पोर्टेबल लैपटॉप जैसा छोटा 30 इंच का लैपटॉप जैसा डिज़ाइन मुझे बहुत ही अच्छा लगा, उसके लिए मैंने स्लिम लेने का फैसला किया। सेकंड पॉइंट में आता हूँ, पोर्टेबल होना चाहिए, इसका ज़रूरी है क्योंकि हम जो ब्लॉगर्स होते हैं या फिर जो ट्रैवलर्स होते हैं वो अगर जगह जगह पे जाके अपना गेमिंग एक्सपीरियंस करना चाहता है तो उनको ज़रूर PS4 Pro के जगह पर स्लिम शायद लेना चाहिए क्योंकि उतना भी ग्राफिक्स डिफरेंस नहीं दिखता। और स्पेशली आपके पास अगर टीवी जो 180p से ज़्यादा यानी 4K ना हो, तो आपके पास अगर नॉर्मल 180p टीवी हो तो आपको बेहतर है कि 4K लो, उसके ग्राफिक्स थोड़ा बेहतर आएगा। पर आप ले सकते हो प्राइस के हिसाब से जो स्लिम है उसका वर्जन। स्लिम में 8GB का रैम दिया गया है जो कि इनफ है गेमिंग एक्सपीरियंस के लिए। मैंने कंप्यूटर में भी 8GB रैम है पर उसका गेमिंग एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं है क्योंकि वहाँ पर सेटिंग वगैरह और भी बहुत कुछ काम चलता रहता है। और नेक्स्ट जो मैं बताऊँगा पॉइंट जो मुझे लगा कि PS4 अभी लेना चाहिए, 2015 के बाद जो PS4 का अपडेट हुआ है वहाँ से आज तक PS4 स्लिम बेस्ट रहा। इसका लैग फ्री गेमिंग मुझे बहुत ही पसंद आया, तो मैंने सोचा कि PS4 में गेम खेलूँगा या फिर जो PC है PC में गेम कुछ गेम जो मिलता है वो खेल लूँगा। उसका एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि ग्राफिक्स वगैरह जो लैग फ्री एनवायरनमेंट है वो हमें PS4 में ही मिलता है। तो क्यों ना PS4 ही स्लिम वाला वर्जन लिया जाए जहाँ पर पोर्टेबल भी है, इसका प्राइस भी कम है और बहुत सारे कुछ फीचर भी है जो ग्राफिक्स हल्का सा डिफरेंस मिलता है प्रो से, जो कि हर बार बता रहा हूँ।
और मुझे लगा कि ये सारे पॉइंट इनफ है एक PS4 स्लिम लेने के लिए 2019 में। और आप अगर लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं लिंक दे दूंगा PS4 Pro, PS4 का गेम्स, PS4 का एक्सेसरीज़, बहुत सारे लिंक्स दे दूंगा, वो आप खरीद सकते हो और मैं भी रेफ़र करूंगा उस चीज़ को ख़रीदने में। तो होप अब नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगा और ये वीडियो आपको अच्छा लगे और नेक्स्ट वीडियो पे फिर से मुलाकात के साथ और नया टॉपिक के साथ भी आऊँगा आपके सामने। तो आज के लिए नहीं, गुड बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन, क्योंकि मैं रोज़ाना टेक्निकल वीडियोज़ लाता रहता हूँ और आपको वो सब देख लेना चाहिए। गुड बाय एंड जय हिंद।